Today, the topic of my presentation is what is median, quartile, deciles, and percentiles in statistics. Introduction. Median, quartiles, deciles, and percentiles are the techniques which are used to divide our data. Median हमारे data को two equal parts में divide करता है. Whereas quartiles, deciles, and percentiles divides our data into 4, 10, and 100 equal parts. Why are the quartiles, deciles, and percentiles used for? They are used to segmenting the data into percentages. या हमारे data को percentages में segment करने के लिए इस्तेमाल होते हैं. Median. Median is the middlemost number of the given set of data. अगर हमारे पास कोई set of data या set of series given है, तो उसके अंदर जो सबसे middlemost number होगा, वो हमारे पास median होगा. Median को find करने के लिए हमारे पास दो formulas होते हैं. अगर n, which is number of observations, अगर हमारे पास odd है, तो हम ये वाला formula use करेंगे median find करने के लिए. लेकिन अगर हमारे पास n, which is number of observations, वो even है, तो हम ये वाला formula use करेंगे. For example, find the median of the following data. हमारे पास ये data given है, हम सबसे पहले इसको ascending order में arrange करेंगे. And this data is arranged in ascending order. उसके बाद हम number of observations देखेंगे, which is n. The number of n is 15. तो हम odd number वाला formula use करेंगे. इससे हमें ये पता चलेगा कि हमारी जो term है वो कौन सी है जिस पर हमारा median lie करता है. तो हमने n को 15 रखकर इसमें ये देखा है कि हमारा जो data है वो 8th term पर lie करता है. हमारा median 8th term पर lie करता है, which is 24. तो 24 हमारा median है. Quartiles. Quartiles हमारे data को 4 equal parts में divide करते हैं और हमारे पास 3 quartiles होते हैं. First quartile, second quartile and third quartile, that is Q1, Q2 and Q3. First part में हमारे पास 25% data होता है from smallest to largest. Second part में भी हमारे पास 25% data होता है till median. Third part में भी हमारे पास 25% data होता है which is above the median. And fourth part में भी हमारे पास 25% data होता है, which is largest of numbers. Here, it is the Q1, Q2 and Q3. Q2 is the median, which is the middle of the data. These Q1, Q2 and Q3 have divided our data into 4 equal parts, that is 25%, 25%, 25% and the 25%. For example, we have given a series, a number of data. सबसे पहले हम इसको ascending order में arrange करेंगे. उसके बाद हम Q1, Q2, Q3 निकालेंगे. And Q1, Q2, Q3 निकालने के लिए हमारे पास different formulas हैं, which is given here. सबसे पहले हम इसका number of observations देखेंगे. Here we have 7 number of observations. अब हम Q1 का ये formula use करते हुए हमारा ये देखेंगे कि हमारा Q1 कौन सी term पर lie करता है. हमारा Q1 second term पर lie करता है जो कि है 6. हमारा Q2 इस formula से हम calculate करेंगे और उससे हमारा ये answer आया है कि हमारे पास 4th term पर हमारा Q2 lie करता है, which is 8. और Q3 हमारा lie करता है 6th term पर, which is 23. So 6 is Q1, 8 is Q2 and 23 is the Q3, which is our first quartile, second quartile and third quartile. Deciles. Deciles हमारे data को 10 equal parts में divide करते हैं. हमारे पास total 9 deciles होते हैं. That is D1, D2, D3 up to D9. और हम इन्हें first quartile, second quartile, third quartile and so on कहते हैं. Here D1, D2, D3 up to D9. We have 9 deciles which have divided our data into 10 equal parts, that is of 10%. Each decile consists of 10% data. For example, यहाँ पर हमारे पास series given है. सबसे पहले हम इसके लिए number of observations देखेंगे, which is n. हमारे पास number of observations है 23. हम D1, D2 के लिए, D1, D2, D3 up to D9 के लिए हमारे पास different formulas होते हैं. हमारे पास D1 के लिए ये formula है, तो उसके लिए हमने number of observations जो कि 23 थी, हमने
फॉर्मूला में पुट करी तो हमारे पास आंसर आया है 2.4th पोजीशन पर हमारा D1 लाई करता है, विच इज़ समथिंग बिटवीन डिजिट 2 एंड 3। अब हमें अपने D1 की एग्जैक्ट वैल्यू फाइंड करने के लिए हम करेंगे डिजिट 3 माइनस डिजिट 2 मल्टीप्लाई बाय 0.4 विच इज़ फ्रॉम हेयर प्लस डिजिट 2, उससे हमारे पास आंसर आया है 25.2। 25.2 हमारा D1 है जो कि 2.4th पोजीशन पर लाई करता है। इसी तरीके से हम ये फॉर्मूला यूज़ करते हुए D2 निकालेंगे। हमारा D2 लाई करता है 4.8th पोजीशन पर जो कि हमारे पास बिटवीन 4 एंड 5th डिजिट है। तो बिल्कुल हम उसी तरीके से 5th डिजिट माइनस 4 डिजिट की वैल्यू को हम माइनस करेंगे, उसको मल्टीप्लाई करवाएंगे 0.8 से और फिर उसको ऐड कर देंगे 4 डिजिट की वैल्यू में, तो हमारे पास आंसर आएगा 31.6। 31.6 हमारा D2 है जिसकी पोजीशन है 4.8। इसी तरीके से हम अप टू D9 तक फाइंड करेंगे। परसेंटाइल्स, परसेंटाइल्स हमारे डेटा को 100 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है और हमारे पास 99 परसेंटाइल्स होते हैं विच इज़ P1, P2, P3 अप टू P99। हियर वी हैव परसेंटाइल 1 फिर परसेंटाइल 99 फ्रॉम P1 टू P99। ये हमारे डेटा को 100 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड करता है। हमारे पास यहाँ पर एक एग्जाम्पल गिवन है जो कहती है द स्कोर्स फॉर स्टूडेंट्स आर दिस, व्हाट इज़ द परसेंटाइल फॉर स्कोर 71। यहाँ पर हमने P71 फाइंड करना है, इनके परसेंटाइल 71। उसके लिए हमारे पास फॉर्मूला है द नंबर ऑफ वैल्यूज बिफोर बिलो एक्स डिवाइड बाय टोटल नंबर ऑफ वैल्यूज मल्टीप्लाई बाय 100। तो जो हमारे पास P71 है वो हमारा एक्स है, इनके 71 हमारे पास एक्स है और उससे बिलो की वैल्यूज़ हम नंबर ऑफ वैल्यूज़ को हम यूज़ करेंगे। तो 71 से हमारे पास 1, 2, 3, 4, 5, 6 हमारे पास n है, तो 6 डिवाइडेड बाय हमारे पास टोटल नंबर ऑफ वैल्यूज़ जो हैं वो 10 है, तो 6 डिवाइडेड बाय 10 मल्टीप्लाई बाय 100 हमारे पास आंसर आएगा 60, विच इज़ जो हमारा परसेंटाइल 60 पर 71 स्कोर हमारा लाई करता है।